मध्य प्रदेश पर 11 जून में भी कई भागों पर बारिश होने की संभावनाएं हैं और 12 जून से मध्य प्रदेश के भागों पर ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। कई भागों पर आंधी तूफानी हवाओं के साथ जोरदार बारिश या कह सकते हैं कुछ भागों में भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि कई मौसमी सिस्टमों का समूह बनेगा। अरब सागर का मॉइस्चर प्लस बंगाल की खाड़ी का मॉइस्चर ऊपर से सर्कुलेशन का यानी कि सर्कुलेट करेगा हवाओं को। एक ट्रफ भी मध्य प्रदेश के भागों से होकर गुजरेगी, तो कई मौसमी सिस्टम रहेंगे जिसकी वजह से बारिश की गतिविधियां मध्य प्रदेश के भागों पर बढ़ने वाली है और कई भागों पर अच्छी खासी बारिश जो है वो देखने को मिल सकती है 12 जून के दौरान, 13 जून के दौरान, 11 में भी कई भागों पर बारिश होने की संभावनाएं हैं। मानसून जहाँ का तहाँ ही रुका हुआ है, आगे नहीं बढ़ा है। ये 11 जून की वेदर रिपोर्ट है मध्य प्रदेश की और यहाँ पर माफ़ कीजिएगा, ये 12 जून की है। 12 जून में मध्य प्रदेश के भागों पर ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो आइए देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किन किन भागों पर किस तरह का मौसम रहेगा। ये 11 जून की है। 11 जून में देखें दोस्तों, जो मुरैना, ग्वालियर, भिंड, दतिया, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, मऊगन, सिद्धि, सिगरौली, महर, पन्ना, सागर, दमोह, कटनी, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, जबलपुर, मंडला, नरसिंहपुर, रायसेन, नर्मदापुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, पाटना, बैतूल, हरदा, खंडवा, बुरहानपुर के भाग हैं। यहाँ पर हवाओं की रफ्तार जो है दोस्तों लगभग 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। मेघ गर्जना भी होगी और कुछ भागों पर बारिश की गतिविधियाँ भी देखने को मिल सकती है। कहीं पर हल्की तो कहीं पर हल्की से मध्यम, एक दो भागों पर तेज भी हो सकती है, देखने को मिल सकती है। जो श्योपुर, शिवपुरी, अशोकनगर, विदिशा, गुना, राजगढ़, शाजापुर, सीहोर, आगरमालवा, उज्जैन, इंदौर, खरगोन, धार और रतलाम, झाबुआ और नीमच मंदसौर के भाग हैं। यहाँ पर कोई चेतावनी नहीं है, लेकिन तेज हवाएं यहाँ पर भी चलेंगी और कुछ भागों पर बादल वगैरह यहाँ पर भी दिखाई दे सकते हैं 11 जून में। और यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि कुछ भागों पर सिर्फ तेज हवाएं चलेंगी, बादल वगैरह दिखाई देंगे। कुछ भागों पर वे बादल बरसेंगे भी, कहीं पर हल्के फुल्के बरस कर रहेंगे, कहीं पर तेज बारिश भी वे कर सकते हैं 11 जून में। 12 जून की अगर बात करें तो लगभग 12 जून में बादल वगैरह तो ज़्यादातर भागों पर दिखाई देंगे और जो मुरैना, भिंड, दतिया, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर के भाग हैं, इन पर जोरदार बारिश होने की या भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी होने की संभावनाएं हैं और हवाओं की रफ्तार 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंचने की संभावना है। बाकी भागों पर भी हवाओं की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा रहने की संभावनाएं बनी हुई है। 13 जून में भी मध्य प्रदेश के भागों पर ऑरेंज अलर्ट है। भिंड, ग्वालियर, दतिया, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, सागर, दमोह के भागों पर मेघ गर्जना, बारिश होने की संभावना है। 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। बाकी भागों पर भी येलो अलर्ट दिया गया है और यहाँ पर ये बारिश की गतिविधियां कम हो जाएंगी 14 जून से, यानी कि दक्षिणी भागों पर ही रह जाएगी। उसके बाद में फिर से ये बारिश की गतिविधियां मध्य प्रदेश के भागों पर बढ़ने की संभावनाएं हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। 14 जून में सिर्फ दक्षिणी भागों पर है, कुछ भागों पर तेज बारिश हो सकती है और 14 जून में भी बादल वगैरह दिखाई देंगे। 15 जून में भी बादल वगैरह रहेंगे थे और 16 जून से बारिश की गतिविधियां 16-17 जून में फिर से मध्य प्रदेश के भागों पर बढ़ने की संभावना है। 19 जून के दौरान भी बारिश की गतिविधियां मध्य प्रदेश के भागों पर बढ़ सकती है दोबारा से। तो फिलहाल इस तरह से अपडेट मध्य प्रदेश राज्य का आज की वीडियो में बस इतनी ही जानकारी।